बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम कलाम पहुंच चुके हैं और अपने होटल के कॉरिडोर गैलरी में मौजूद हैं और यहाँ पर स्नो फॉलिंग स्टार्ट हो चुकी है और मेरे बहन जो है वो अगर मेरा कैमरा फोकस कर रहा हो तो स्नोफॉल हो रही है और गिर रही है बर्फ़ और बेहतरीन। और इस वक्त मेरे ख्याल में -2 टेम्परेचर होगा एब्सोल्युटली। और ये बहुत खूबसूरत एक मंजर है अगर रोशनी अगर मेरे कैमरे को फोकस कर रहे और ये स्नो को अगर दिखाए, इसलिए कि बहुत बारीक बूंदें इस वक्त, इसलिए कि वो स्टार्टिंग का वक्त है तो इसलिए थोड़ा सा जो है वो स्नो छोटी है। बहरहाल बहुत मज़ा आ रहा है, माइनस टेम्परेचर है और मेरे सराउंडिंग में मेरे बहुत सारे कलीग्स दोस्त हैं और ख़ास तौर पे मैं तासुरात लेना चाहूँगा जो कैमरे के पीछे हैं, सोहेल साहब। सो नाउ इज सोहेल साहब। अस्सलाम वालेकुम, मैं सुहेल बाबर जंदल हूँ। पेशे के लिहाज से मैं एडवोकेट हूँ और टूरिज्म का मुझे शौक है, जुनून है, नेचर से मोहब्बत करता हूँ। आज टूर फॉर लाइफ की तरफ से अपनी फैमिली के साथ यहाँ आया हूँ। कलाम के अंदर ये नहायत शानदार मौसम है, बहुत प्यारी स्नोफॉल हो रही है। अल्लाह ताला अपनी पूरी कुदरत के साथ, पूरी खूबसूरती के साथ इन नज़ारों के ऊपर छाया हुआ है। हमारी आंखों में, हमारी बसीरतों में, हमारी समातों में, हमारे दिमाग में और हमारी रूह के अंदर उसके असरात महसूस हो रहे हैं जो अल्लाह ताला का हुस्न जमाल है। तो ये पीछे पहाड़ है, ये सारे ये शानदार नज़ारा दे रहे हैं। स्नोफॉल जारी है इस वक्त। तो फैसलाबाद से हम इसी सीन को देखने आए थे और अल्लाह पाक के ये खूबसूरत नज़ारे हैं। सारे दोस्तों का शुक्रिया, टीम बहुत अच्छी है। असद साहब कराची वाले हमारे बेहतरीन आदमी हैं, बहुत अच्छा सफ़र गुजरा इनके साथ और हम लोगों ने बहुत इंजॉय किया। ये हमारी फैमिली का हिस्सा बन चुके हैं। थैंक यू जी, थैंक यू, थैंक यू। स्नो फॉलिंग हो रही है और अब हमारा बोन फायर का प्रोग्राम है और आपके सामने और बोन फायर करेंगे इस स्नो फॉलिंग के अंदर और कुछ डांस वगैरह और इसका भी सिलसिला होगा और बहुत इंजॉय हो रहा है। और अल्लाह की कुदरत, अल्लाह की शान, ये रोई के गाले और बहुत बहुत मज़ा आ रहा है। एक्सीलेंट। Shut